हेलो माय डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे। माय नेम इज़ मोहम्मद रमीज फ्रॉम दौलतपुर बाई कास्ट लाखों। सपोर्ट करोगे तो मैं आपके लिए हर रोज़ एक नया वीडियो बनाऊंगा और आप देख के सकते हैं हमारे चैनल। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।